Hello everybody, this is Goodluck Krishna again, one more time, and over here in this video we're going to discuss about the potato. So for potato, Agra is one of the most famous places, and apart from Agra there are other places in Indore and also in Disa in Gujarat. But over here right now I'm in Agra for purchase of potato for looting, okay? So basically in Agra there are two districts. One is the Kandol district and the other one is the Shamsabad district. I'm right now in Shamsabad. And in each district, there are hundreds of cold storage. I'm just going to show you one of the cold storage over here that I can see where I am right now. So have a look at it and then maybe you'll understand more better about how the potatoes are stored and what are the varieties available and such things. So let's jump into the video right away. So stay till the end and watch everything and to learn more about potatoes from Agra. Thank you. So this is how a typical cold storage looks from the outside, and it's got to have some good connectivity with the roads. And also most of the time it's placed in the middle of nowhere. That means it's not in the city center, but somewhere in the middle of the village where a lot of farmers are doing the farming for potatoes. And so easy for them to put it up over here. Actually, got a capacity of 270,000 packets of potato. So each packet is around 52 kilograms, okay? 270,000 packets, storage capacity is there, and each capacity of the bag is 52 kilograms, okay? And in this particular cold storage, they also have the weighbridge over here. This is the weighbridge you can see here, all right? And then it is two floor. Most of the time, the potato storage are mostly two floors. And I'll be taking you there inside now. So let's have a look at it. And usually they charge the farmers around 110 to 130 rupees, depending on the location, depending on the storage, depending on facilities that they offer. Usually the price goes from 110 to 130 per packet per season. That means the farmer can drop the potatoes in the month of February and take it in the month of December. It's about 8 months, and for the complete 8 months is 110 rupees per packet, and irrespective of whenever he takes it out. Even if he takes it after 1 month also, he still has to pay the same 110 rupees. So it depends on the farmer's requirement. If he's got some shortage for money, then maybe he will take it faster. So basically all these empty places over here that you see is for drying the potatoes. And this is the loading bay. They have three loading bays over here. Directly the lorry can come here. This is a Tamil Nadu lorry waiting for pickup. But they're busy with the other two lorries there. So he has to be waiting in line. So now we go to the first floor. So this area is again mostly for drying the potatoes. Sometimes the potatoes will be dried first, then repacked and then sent. Or sometimes when it will go on direct loading basis. That means from the cold storage directly to the truck. Okay, so this is the guy who's going to be loading, and he's got this special equipment over here for carrying the bags easily. And there's always a team for loading. And this is my friend Satyendra. He resides in the Shamsabad district, and he has shown me all the samples over here. This is 302 sample. This also is another lot of 302. Okay. And this is something called Colombia market. This is something called Colombia variety. Okay, and this is more durable, more strong. There's another variety of 3797. So let's go to the storage and see how it is. We are in Parutu School Storage Private Limited in Agra. Fatehabad Road se aapka 3 km hai aur Shamsabad Road se 2 km, right? Mr. Dharmendra Singh, ye jo ki aapke yahan par do loading munim hai, baki ye do senior munim alag hain, right? Aur yahan par best quality ka potato yahan par rakha jata hai. हम आपको शो अप करेंगे कि किस तरह से चैम्बर में आलू रखता है, और ये धर्मेंद्र हैं जो यहाँ की लोडिंग मुनिंग देखते हैं किस तरह से लोड वाइज है. अभी हम आपको चैम्बर ओपन करके दिखाएंगे, कूलिंग कितना है, टेम्परेचर कितना है, सारा कुछ दिखाएंगे. निकासी यहाँ पे करीब करीब 50,000 पैकेट इस कोल्ड स्टोरेज से निकल चुका है. अभी 50+ होगा. आइए हम आपको शो अप करते हैं. इसका टेम्परेचर है वो 32-34 तक है अभी, राइट. और कोल्ड स्टोरेज में आपका 6 चैम्बर, मतलब 5 चैम्बर है इसमें, और हर का कैपेसिटी 50-60 के बीच में है. और
यहाँ पे आपकी जो वैरायटी है वो 302, 3797, स्पेशल 1, 2201 सारी वैरायटी और बीज मिलते हैं। हम बीज सीड्स भी प्रोवाइड कराते हैं जो किसान करना चाहता है। और पारितोष गोल्ड एक तरह से यहाँ पर क्वालिटी अच्छा मिलता है। और यहाँ देख सकते हैं आपका बोरी वगैरह रैकिंग वगैरह लगा है पूरा, और लोडिंग स्टार्ट होगा और चैम्बर तो काफ़ी बड़ा है, आपको दिखाएंगे तो अंदर तक जाएंगे। चैम्बर काफ़ी बड़े हैं अंदर तक, देखिए अंधेरा अंधेरा ही है आप देखा जाए तो। अभी थोड़ा बहुत क्या है इधर ये लॉट नंबर 60 नंबर 68 66, इसमें क्या है कि आपको पता रहना चाहिए कि किसान का माल कौन से रैक में रखा है। इस किसान का माल 68 में रखा है तो उसमें लॉट नंबर लिखा रहता है। अच्छा, ये 61 रैक में रखा है 67 में, तो हमारा रजिस्टर मेंटेन रहता है। अच्छा, उसमें क्या है कि जैसे आपका नाम है गुड लक कृष्णा कंपनी है, उसका जैसे कि उसके 4000 पैकेट हैं, तो आप कैसे मेंशन करोगे कि 4000 पैकेट कहाँ पर रखा है। तो उसके लिए यहाँ रैक बनाया गया है 68 67 66 65 100, राइट। उस रैक के लिए आपका गुड लॉट नंबर लिखा होगा, जैसे कि 92 1935 / ये ऐसे ऐसा कर लिख देते हैं और लॉट मेंशन कर देते हैं। तो डायरेक्ट जो सैम्पलिंग के लिए आता है वो लॉट देख के इस रैक में आलू रखा है, इस मंजिल पर रखा है। अभी हम जो खड़े हैं वो आपका थर्ड फ्लोर है। अच्छा, राइट, थर्ड फ्लोर पर रखा है, फोर्थ फ्लोर पर रखा है, सिक्स फ्लोर पर। तो सैम्पलिंग करके लोडिंग करते हैं। कितना कैपेसिटी है ये आपका जो रैक है वो इसमें मेनली हार्डली आपका 50 आता है, 50 पैकेट इतना भाई। ये आपका जो है 7x7x7 है, इसमें 50 पैकेट आ जाता है, देख सकते हैं आप आराम से पैकेट आ जाता है। ये आपका स्टोर है, कुछ किसी किसान ने ये हर बोरी में मार्किंग करेंगे क्या? मार्किंग लगा है उस पर, देखिए आपको हम मेंशन कराएंगे इधर। ये लॉट नंबर डला है जैसे 186123, ये 34, ये किसान का लॉट नंबर हो गया, इस रैक में रखा है। यहाँ रैक आपका मेंशन है, मतलब ये 186 लॉट नंबर, ये 70 रैक के अंदर में रखा है। अच्छा, राइट, ये लॉट नंबर है, ये हर बोरी पे आपका मेंशन है। अच्छा, देख रहे हैं आप उनका, ये किसान लोग 34, हाँ उनका है। किसी किसान का मार्क होता है तो ज्यादा जरूरत नहीं होती है, राइट। आप अंदर आइए, इसका सेलिंग का डिसीजन कौन ले लेंगे, वो किसान ले लेंगे क्या और कोल्ड स्टोरेज का ओनर ले लेंगे क्या डिसीजन, कब सेल्स करना चाहिए? नहीं, ये डिसीजन फार्मर के ऊपर डिपेंड करता है। इट्स योर, मतलब आपका मतलब माल है। अच्छा, कोल्ड स्टोरेज का माल नहीं है, कोल्ड स्टोरेज अपना भाड़ा लेता है। कितना भाड़ा? भाड़ा यहाँ पर 110 रुपये पैकेट का है, 110 रुपये से लेके 120 रुपये पैकेट तक का है। अब ये देखिए यहाँ पर लॉट आपका मेंशन है बहुत सारे, ये 16 16 18 255, मतलब ये 255 का एक लॉट है। अच्छा, 255 का एक लॉट है, तो हर एक पे 255 बाहर की तरफ लिख देते हैं, जैसे लोडिंग के समय किसी का पैकेट वो नहीं हो, बदला बदली नहीं हो, हर एक पे मेंशन रहेगा। यहाँ से लेके 255 का लॉट है तो पूरा है, ये 47 में रखा है, ये 48 में रखा है, ये सारा रजिस्टर में अपना मेंटेन रहता है यहाँ पे। ये डिसीजन कौन ले लेंगे और सब कब सेल्स करेंगे, ऐसा किसान का डिसीजन है क्या? नहीं, ये किसान का डिसीजन है। कोल्ड स्टोरेज का कॉन्सेप्ट क्या है, वो किराया ले लेंगे क्या? नहीं, कोल्ड स्टोरेज वाला आपका, आप जैसे मई में माल रखा आपने, मई के बाद में आपका उनका टाइम पीरियड होता है नवंबर तक, नवंबर तक वो आपका माल सुरक्षित निकाल के देंगे, उसका 110 रुपये या 120 रुपये पैकेट का भाड़ा रहेगा। ठीक है, और बाकी क्या खर्चा है? बाकी का कुछ के लिए, निकलने के लिए नहीं, वो सारा लेबर वेबर का खर्चा वो सारा इंक्लूड उसी में, 121 रुपीज पर बैग लेते हैं उसमें ही इंक्लूड है। अच्छा, ठीक है। हाँ हाँ, कब निकलेंगे? अभी सेम बड़ा, एक महीने के बाद निकलेंगे, एक महीने वाले के बाद सेम तक एक ही बड़ा। ठीक है, नवम्बर के आगे, नवम्बर के आगे जैसे लेते हैं तो कुछ कोल्ड स्टोरेशन आपका दिसंबर जैन में चलाते हैं, वो आपका भाड़ा इंक्रीज कर देते हैं, मान के चलिए कि 13 से, मतलब आपका 121 है तो वो 140 का भाड़ा लेंगे, वो भाड़ा लेते हैं फिर। अच्छा, ये रीजन्स है। अच्छा, अभी आप देख रहे होंगे इसमें कितना चिलिंग है। हाँ, आप यहाँ से आधा घंटे तक टिक नहीं पा सकते इसमें। अच्छा, आपके कान भी लाल पड़ जाएंगे।
आपको भी टेम्परेचर बाहर जाके ऐसा फील होगा कि कैसा टेम्परेचर है इधर? इधर टेम्परेचर वही मेंटेन कर रहे हैं 33-34 सेल्सियस फारेनहाइट में। फारेनहाइट में क्या? हाँ, सेल्सियस और फारेनहाइट दोनों में होता है। अभी देखो कितना कूलिंग है अभी। ठीक है, क्या नवंबर के बाद बंद करेंगे क्या पूरा? नवंबर के बाद में क्या होता है कि कोल्ड को यहाँ 2 मंथ चाहिए इसमें, मतलब साफ सफाई के लिए, आपका मेंटेनेंस के लिए, सूखने के लिए। ये लकड़ी होता है, मतलब थोड़ा इसमें नहीं होता है तो सूख जाता है, तो अच्छा रहता है, हार्डनेस बनी रहती है। ये पूरा आपका लकड़ी का है, ये देखिए ये आपका बना हुआ है, ये लकड़ी का है मैक्सिमम, सिर्फ पिलर गिलर कंक्रीट में है। हाँ, ये क्या है कि इसमें लकड़ी के पे आपका आलू खराब नहीं होता, अगर यहाँ लोहे डाल दे लोहे पे फूट जाता है। देखिए अंदर तक दिख रहा है आपको ऐसा सेम, वो चीज है। आइए चलते हैं बाहर की तरफ। अब मोबाइल टॉर्च और इधर ज्यादा लाइट का यूज नहीं करते। कारण क्या? रीजन ये है कि लाइट से क्या, नहीं, नो, इट्स नॉट इलेक्ट्रिसिटी बिल। आपका जैसे ये बोरी है, इस पर लाइट का रेस पड़ता है तो कुछ केमिकल रिएक्शन आता है तो ग्रीनिस आ जाता है। वो भी है क्या? हाँ, इसलिए लाइट का इस्तेमाल कम करते हैं। इसने आपने देखा होगा बल्ब लगे हुआ है, अब ये बल्ब लगा के फिर बल्ब निकाल लेगा पार्टी, राइट? बल्ब निकाल लेगा बाद में। इसके नीचे एक और भी है गड्ढा, ये प्लेन है, इसके नीचे एक और है। देखिए लोडिंग करते हुए निकल रहे हैं। उनका पेमेंट वो कोल्ड स्टोरेज का मालिक दे देंगे। हाँ। अरे ये को सुनो, ओए धर्मेंद्र, एक एक बोरी सैंपलिंग करेंगे क्या तुम? नहीं, वो चेकिंग करता है उधर। रैंडम चेकिंग करेंगे क्या हर बोरी? ये इसमें हम चेकिंग कर रहे हैं कि पार्टी पर जो भी माल जा रहा है कि ऑर्डर पे डला है वो वाला, राइट? तो हम यहाँ पर कट करके देख लेता है कोई डैमेज तो नहीं है, कोई वो नहीं है इस चक्कर में, राइट? अभी ये क्या है कि एक बैग इसमें देखा वो दूसरा किसी मार्क का निकल गया है। वो क्या है कि लेबर उठाते समय थोड़ा गड़बड़ कर देता है, वो रीजन है। Okay guys, that was Satyendra, my friend from Agra, and I think we had a very good experience looking at the cold storage here in Shamsabad in Agra. So I hope you enjoyed seeing this video. For more such videos, please do subscribe to our channel, and we promise to bring you more such videos in the future. So thanks a lot. See you. Take care. Bye-bye.